आप देख रहे हैं टेस्टी फूड कुकिंग चैनल। प्लीज़ सब्सक्राइब एंड लाइक माय चैनल। प्लीज़ इनकरेज एंड सपोर्ट मी। मैं लेकर आ रही हूँ टेस्टी और हेल्दी रेसिपीज सिर्फ आपके लिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय चैनल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू टेस्टी फूड कुकिंग। आज मैं आपको इंतहाई मज़ेदार और आसान पकने वाली डिश बताना चाह रही हूँ जिसका नाम है चिकन मलाई। उसके लिए हमें एक पाव प्याज, साबुत धनिया 2 चम्मच, हल्दी आधा चम्मच, सुर्ख मिर्च 1 खाने का चम्मच, चाइनीज़ नमक आधा खाने का चम्मच, गरम मसाला नमक 1 खाने का चम्मच, कसूरी मेथी, चिकन 1 किलो, दही 1 पाव, हरा धनिया आधी गड्डी, टमाटर 1 पाव, कुकिंग ऑयल 1 पाव, मलाई आधा कप, लहसुन अदरक, हरी मिर्चें। सबसे पहले हम प्याज हमारे ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसमें चिकन डालेंगे। अब हम इसमें लहसुन डाल रहे हैं। और हम इसको हम इसको दरमियानी आंच पर पकने के लिए छोड़ देंगे।
अब हम इसमें दही डाल देंगे। अब हम इसमें ये सारे मसाला जात डाल देंगे। और इसकी भुनाई करेंगे। और इसमें ये जूलियन कट की हुई अदरक भी डाल देंगे। और सब्ज़ मिर्च डाल देंगे। और कसूरी मेथी भी डालते हैं। और अब हम इसको दरमियानी आंच पे पकने के लिए छोड़ देंगे।
मसाले की भुनाई हो चुकी है। अब हम इसमें मलाई डाल देंगे। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।